चलिए आज हम दिल्ली का मेट्रो का ट्रैवल कराते हैं। ये बाईपास है, ये बाईपास से सीधा बस पकड़ लीजिए ये सीधा आपको लेके जाएगा जहाँ ये मेट्रो स्टेशन जौनपुर में करीब ये सीधा आपको बाईपास सीधा मेट्रो स्टेशन जाने के लिए सीधा रास्ता चलिए हम आने वाले हैं सहारनपुर मेट्रो स्टेशन। आदर्श इसके बाद अब सीधा